ये देखो बच्चों, डेयरी मिल्क। डेयरी मिल्क को हम हिंदी में डेयरी मिल्क कहते हैं। ये देखो बच्चों, किट कैट। किट कैट को हम हिंदी में किट कैट कहते हैं। ये देखो बच्चों, 5 स्टार। 5 स्टार को हम हिंदी में 5 स्टार कहते हैं। ये देखो बच्चों, पर्क। पर्क को हम इंग्लिश में पर्क ही कहते हैं। ये देखो बच्चों, मंच। मंच को हम हिंदी में मंच कहते हैं। ये देखो बच्चों, जैम्स। जैम्स को हम हिंदी में जैम्स कहते हैं। ये देखो बच्चों, सिल्क। सिल्क को हम हिंदी में सिल्क कहते हैं। ये देखो बच्चों, बॉर्नविले। बॉर्नविले को हम हिंदी में बॉर्नविल कहते हैं। ये देखो बच्चों, फेरियो रोचर। फेरियो रोचर को हम हिंदी में फेरियो रोचर कहते हैं। ये देखो बच्चों, टॉबलेरोन। टॉबलेरोन को हम हिंदी में टॉबलेरोन कहते हैं। ये देखो बच्चों, मिल्की बार। मिल्की बार को हम हिंदी में मिल्की बार कहते हैं। ये देखो बच्चों, स्नीकर्स। स्नीकर्स को हम हिंदी में स्नीकर्स कहते हैं। ये देखो बच्चों, मार्स। मार्स को हम हिंदी में मार्स कहते हैं। ये देखो बच्चों, गैलेक्सी। गैलेक्सी को हम हिंदी में गैलेक्सी कहते हैं। ये देखो बच्चों, लिंट। लिंट को हम हिंदी में लिंट कहते हैं। ये देखो बच्चों, हर्षिए। हर्षियस को हम हिंदी में हर्षिएज कहते हैं। ये देखो बच्चों, किंडर जॉय। किंडर जॉय को हम हिंदी में किंडर जॉय कहते हैं। ये देखो बच्चों, टेम्पटेशन। टेम्पटेशन को हम हिंदी में टेम्पटेशन कहते हैं। ये देखो बच्चों, क्रंच। क्रंच को हम हिंदी में क्रंच कहते हैं। ये देखो बच्चों, चोको पाई। चोको पाई को हम हिंदी में चोको पाई कहते हैं।